writer, producer, or director of one, and it's shot in London. It's based on an LGBTQ subject, the subject that's not been spoken before. And that's what I'm trying to portray here, a vulnerability that an LGBTQ community members, our friends and family can also go through, and it exists you know, in every gender identity. So what I'm trying to tell by this film is that everybody is equal in any form, and come and support the film and recognize the message that I am trying to tell via the film. Please, aaiye film ko support kijiye, dekhiye film mein hum kya message dena cha rahe hain, aur jab aap film dekh ke niklenge to aap ek thought ke sath niklenge, aap sabko ek nazar se shayad dekh payenge. Yahi koshish is film mein ki ja rahi hai. Aap kya jaanna chahenge, jaise ki ye film, is tarah ke film bahut kam log banate hain. हाँ, तो फिल्म जैसे मैंने बोला ये बोल्ड सब्जेक्ट है, और इसीलिए बोल्ड है क्योंकि जो इस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं कुछ लोग वो खुद भी नहीं एक्सेप्ट करते हैं. दूसरी बात ये है जो एक्सेप्ट करते हैं तो उनकी फैमिलीज या सोसाइटी उन्हें एक्सेप्ट नहीं करती है. पर फिल्म ये है एक वल्नरेबिलिटी, एक इशू जो कि एक्सेप्टेड नहीं है, जो कि ओवरलुक कर दिया जाता है. तो उस पर मैं यही बोलना चाहूँगी कि आप फिल्म देखेंगे तो शायद उस वल्नरेबिलिटी को आप रिकग्नाइज करेंगे और शायद एक्सेप्ट भी करेंगे. सर, आप जानना चाहेंगे आप इस फिल्म को जो सपोर्ट कर रहे हैं. First of all, I would like to congratulate her in advance ki such a great initiative you have taken, and I hope you all the success. And definitely jo inka motive hai ki maximum reach out honi chahiye film, logo ko acceptance bahut zaruri hai. Baatein sab log karte hain, bahut karte hain, lekin jab acceptance ki baari aati hai to sab fir sabke parhez shuru ho jate hain ki nahi mera nahi waisa nahi. So this is a good initiative, great initiative by her. And as she mentioned, I was just talking to her and she mentioned that you managed to shoot this film in how many days? 22 days. 22 days mein film complete kiya. Khali shooting par, baki post production aur ye sab puri film mein done it in UK, right? Puri film UK mein ki gayi hai. I mean, the whole process has been like 3 years from writing till its completion. It's been 3 years, but finally, I really hope people can see that it's worth it. So yeah, thank you. 22 days, how long it took us to shoot the film actually. Been shot in UK, so production value will be amazing, I guess. I'm hoping for that you recognize it. Yeah. I would like to ask everyone to, you know, come watch this film, support this kind of subject. You know, this is a bold subject. Yeah, subject ko abhi to law bhi kafi pass ho gaya LGBTQ ko leke. So practically acceptance, aise film jo promote hongi dikhenge, because bahut log is baat ko keh nahi pate hain सोसाइटी का रिएक्शन कैसा होगा. सो आई थिंक दिस इज अ ग्रेट इनिशिएटिव. टाइटल कैद, क्या बात, टाइटल कैद क्यों रखा गया आपने? कैद, एक तो जैसे कि सिनॉप्सिस हम लोगों ने निकाली, आपने अगर देखी तो लॉन्ग लाइन ये है कि इसमें जो कैरेक्टर जिगर है वो एक कैद से निकल के दूसरे बना से कैद एज इन यू नो सोसाइटल कैद से निकल के वो एक दूसरी कंट्री में जाते हैं अपनी फ्रीडम ढूंढने के लिए, लेकिन वहाँ जाके वो फिर से ट्रैप हो जाते हैं. द सर्कमस्टांसिस बिकम्स लाइक दैट एंड दैट्स व्हाई द टाइटल इज फॉर कैद. लेकिन जब देखेंगे, और एक्चुअली मैं आपको बोलूँगी आप आए और देखें कौन किसके कैद में है. ये कि ये परंपरा जो ये जो आ रही है एलजीबीटी की, इससे निकलने के लिए मुक्त करने के कैद तक है अपना टाइटल? नहीं, ऐसा है नहीं. जो स्टोरी की जो थीम है वो एक्चुअली कैद है, परंपरा कोई नहीं है. पर जो वल्नरेबिलिटी आप देखेंगे जब आप फिल्म देखेंगे तो उससे आपको पता चलेगा कि वो कैद में कोई भी हो सकता है, तो उसको नजर में रख के इसका टाइटल कैद रखा गया है. आर्टिस्ट की बात करें तो बताएंगे आर्टिस्ट के बारे में कौन कौन क्या है? तो आर्टिस्ट इसमें मेरे दो लीड हैं, एक का नाम है मोहिंदर जिन्होंने काफ़ी फिल्मों में काम किया है, और एक है मिहिर, मैंने कैरेक्टर का नाम ले दिया, इनको निभाया है टाई खान ने. टाई खान भी ब्रिटिश एक्टर्स हैं और उन्होंने भी काफ़ी फिल्मों में काम किया है, काफ़ी कमर्शियल्स में काम किया है, पर ये नॉन चेहरे आप इनको बोल भी सकते हैं अगर आपने इनका काम देखा है, लेकिन ये जस्टिफाई करेंगे रोल को जब आप देखेंगे फिल्म को. और इनके अलावा फिल्म को सपोर्ट किया है और एक्ट किया है इसमें आशीष दत्ता ने, सोनिया गोस्वामी ने, खालिद महमूद ने. यस, आप उनको देखेंगे तो आप उनकी पहचान पाएंगे, उन्होंने काफ़ी काम किया है.
इस तरह की फिल्म फेस्टिवल सराह जाती है फेस्टिवल वगैरह में, बाकी ऑडियंस आने में कतराती है या सोचती है क्या इस तरह की फिल्म? तभी तो ये यूनिक इनिशिएटिव था क्योंकि ऐसी फिल्में सिर्फ फेस्टिवल में जाके वहीं रह जाती हैं। जी जी। तो ये शायद इस फिल्म में काफ़ी पहली बार चीज़ें बहुत हो गई, तो पहली बार तो ये कि इसको थिएटर में लाया गया है, ये पहली बात है। तो बाकी और भी इसमें जो पहली चीज़ें आप देखेंगे कि सॉन्ग्स जो हैं वो काफ़ी यूनिक वे में फिल्माए गए हैं। पहली बार स्क्रीन पे आप यू नो दो सेम सेक्स के इंडिविजुअल्स को देखेंगे सॉन्ग्स में, तो वो भी पहली बार है। ऑफ कोर्स तो पूरी फिल्म का जो कॉन्सेप्ट है वो भी पहली बार ही ऐसा किया गया है। तो हाँ, ऐसी फिल्में नॉर्मली फेस्टिवल्स में रह के वहीं रह जाती हैं, लेकिन मेरा इनिशिएटिव है कि मैं इसको सिनेमास में लेके आऊँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुँच सके। पहली बात तो जो है सब्जेक्ट उन्होंने चूज किया है बाय इटसेल्फ तो बड़ा चैलेंजिंग है, बोल्ड। इससे आदमी का एज ए डायरेक्टर आपका विजन क्लियर हो जाता है कि आप यू आर रेडी फॉर दिस बोल्ड एंड यू नो चैलेंजिंग सब्जेक्ट। सो आई थिंक इट्स अ ब्रेव मूव एंड लाइक आई ऑल द वे शूटिंग द एंटायर फिल्म इन UK and bringing it over here. I think it's a great initiative. I wish you all the best and keep it up. Last में जाना चाहेंगे मैम, 23rd February को ये release हो रही है, तो क्या कुछ खराब आ रहे हैं mind में, कैसा लग रहा है? मिक्स फीलिंग्स हैं। ऑफ कोर्स जैसे पहली बार बहुत कुछ हो रहा है, पहली बार बहुत कुछ एक्सपीरियंस कर रहे हैं, तो मिक्स फीलिंग्स है। एक्साइटमेंट भी है कि सिनेमाज में जा रही है, यू नो मेरी स्टोरी को रिकग्निशन मिलेगी, मेरे एक्टर्स को रिकग्निशन मिलेगी, यू नो जिस पूरी टीम ने जिस पर से काम किया है, सिर्फ एक्टर्स ही नहीं, पोस्ट प्रोडक्शन टीम भी है, सिंगिंग टीम भी है, साउंड भी, सबको रिकग्निशन मिलेगी इससे। तो एक्साइटमेंट है, गूस बम्स है ऑफ कोर्स, बट कहीं ना कहीं वो जो एक फेयर रहता है जो कि नेचुरल है वो भी है, क्योंकि ऑफ कोर्स सब्जेक्ट भी बोल्ड है। तो हाँ, मिक्स फीलिंग्स है। थैंक यू मैम। थैंक यू। सो व्हाट इज़ द क्वेश्चन? Kaid is such a bold attempt of sharing about some gay couple, right? It's a very boldly they have said. So I've tried my level best to contribute musically. It's so much difference are there between like a normal couple and when it comes to LGBT people. I guess we have given our best. Start the song. No. Sorry. So, what was the brief from Sonia ma'am for the film first? What was your first conversation with her for the film? So, she said about what the concept is about and how what it deals with. And she also told about what are the songs are there. And it's almost maximum effort given by Sonia. Actually, she has given her effort to make this, to bring out this song. And remaining part, he have done a very good job in singing. Of course, yeah, that's all. क्या भावनाएं रही कहीं ना कहीं फिल्म के साथ भी एज अ सिंगर? आप एक पुरुष बन सकते हैं। गाने बहुत अच्छे हैं, सूफी टच है, और फिल्म जैसे कि हिंदी है और उसमें गाने सारे पंजाबी हैं। और मुझे बहुत ही मज़ा आया जब सोनिया जी ने मुझे भेजा और उन्होंने बोला कि आपको गाने हैं सर, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा और बहुत ही अच्छे लिखे गाने। Does that any challenge for you? She being in UK, she is briefing you a lot. So was that more challenging? Most of the time, the director connects with the music. Actually, personally. So at this point of time, technology plays a vital role. Yes, she's from a different, she's in a different country, and we are from here. And time problem was there when we are sleeping. She was awake. That kind of timely issues was there, but. Big applause to her actually. She maintained well, and that's how it's happened. Yeah, technology plays a vital role in this. Did you guys ever thought the film will go in such festivals and get recognized and finally will be releasing on in India? So yeah. Of course, the concept is very bold, and as far as I know, nobody have touched this strongly in this space. So winning in a awards is not a big thing, I guess. The concept plays. Thank you. Yeah, thank you. Thank you.
आसान और मुश्किल, मतलब वो एक तरीके से कह सकते हैं कि उन्होंने राह हमारी आसान बना दी शूट करके, और मुश्किल इसलिए क्योंकि कई बार हम लोग किसी चीज़ के साथ अगर मैच नहीं हो पाते थे तो इट्स लिटिल बिट डिफिकल्ट, बस उतना ही था, बाकी सब तो इट्स ईजी। क्या ब्रीफ था मैम का कि एडिट करना क्या क्या सो ही शी डजंट गिव एनी सॉर्ट ऑफ ऐसा कुछ ब्रीफ स्पेसिफिकली नहीं था, बट शी जस्ट वॉन्ट जितना रॉ इन्होंने जब राइटिंग करते हुए उसमें लिखा है जिसको पढ़ने के बाद जो आपको समझ में या फिर यू कैन फील इट दैट शुड बी देयर, दैट वाज अ ओनली ब्रीफ आई गेट फ्रॉम। अच्छा, किसी सीन के लिए मतभेद हुआ आपका और मैडम का कि नहीं मैम ने कहा ये सीन नहीं चाहिए और आपने कहा नहीं ये चाहिए? हाँ, हमने उसमें से बहुत सारे तकिए हटाए हैं और फिर उसके बाद वो दोबारा लगाए हैं। तो देयर वाज अ लॉट ऑफ प्लेसेस वेयर वी डू दिस वे, बट या इट्स डन। मतलब तकिए बहुत है इसमें? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तकिए कलाम भी बहुत मिलेंगे शायद से, बट दैट्स गोना बी बहुत। ओके, थैंक यू, थैंक यू। उसका ट्रेलर देखा जी, काफी अच्छा ट्रेलर है, मेकिंग से लेके एवरीथिंग इज वेरी गुड। और जनरली मतलब बताना चाहूँगा कि ऐसे सब्जेक्ट पे बहुत कम फिल्में बनती हैं, या ऐसे सब्जेक्ट पे फिल्में बनाने की हिम्मत भी बहुत कम लोग करते हैं, तो डायरेक्टर जी ने जो उसकी हिम्मत की है, वो भी महिला है, भी जी, महिला। तो आज के ज़माने में, आज के समय में, अपने समाज में ऐसी चीज़ों को मैं एक्सेप्ट नहीं करता था, तो ऐसी फिल्मों से शायद लोगों के अंदर की जो भावनाएँ हैं वो शायद चेंज हो जाए। और मैं तो खुद ऐसी जगह से हूँ कि वहाँ पर के प्रिंस हैं, उन्होंने अपने आप को डिक्लेयर किया था, तो उसके बाद क्या उनके साथ हुआ था वो काफ़ी मैंने सुना है और अनुभव किया है। हाँ, तो कॉन्ग्रेचुलेट करूँगा मैं पूरी टीम को, और ये फिल्म सब लोग देखने जाए, समाज में जो भी चीज़ें छुपी हुई है वो लोगों को पता चले और इसको एक्सेप्ट करें। थैंक यू सो मच। हाँ जी, मैंने इस फिल्म का ट्रेलर देखा है, इनफैक्ट मैंने सोशल मीडिया में काफ़ी चीज़ें पढ़ी हैं, सुनी है, देखी है इस फिल्म के बारे में, और जब मुझे बुलाया गया था मैंने सिद्धार्थ मेरे यार उनको भी बताया था कि मैंने इस फिल्म के बारे में सुना हुआ है, एंड ये जो डायरेक्टर है शी इज़ फ्रॉम लंदन, एंड मेरा एक बहुत पुराना कनेक्शन है लंदन से, इनफैक्ट मैंने अपनी फिल्म इंडस्ट्री की शुरुआत भी लंदन से ही की थी, सो आई एम वेरी हैप्पी एंड I wish her all the best, and I want to support all as many people from UK as possible. Oh, thank you so much. It's a really good thing. Silence, please. So, आपका क्या नहीं है इसमें जो जो कि लोगों के अंदर भी लोग accept नहीं करते हैं जो लोग actual में रहते हैं? एक ही भाषा है दुनिया में और वो भाषा है प्यार की। प्यार किसी भी रंग रूप में हो सकता है, कोई ऐसा कोई भी नियम, जो भी नियम बनाए गए हैं वो सब हम लोग ने नहीं बनाए और हम लोग ही उनको तोड़ेंगे, तो आई डोंट थिंक कि कोई भी चीज़ गलत नज़रिए से देखी जानी चाहिए, प्यार प्यार ही होता है चाहे वो कैसा भी हो। थैंक यू, थैंक यू। मैंने प्रोमो देखा है और बहुत अच्छा लगा, इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग फिल्म, एंड ऐसे सब्जेक्ट्स पे आमतौर पर फिल्में बहुत कम बनती हैं, सो आई एम वेरी एक्साइटेड टू वॉच द फिल्म, सो लुकिंग फॉरवर्ड, फिंगर्स क्रॉस्ड। ऑल द बेस्ट टू सोनिया जी एंड द एंटायर टीम, और मेरी बहुत ही प्रिय मित्र है प्रियांक जी, उन्होंने ये फिल्म एडिट की है, सो आई एम वेरी एक्साइटेड टू सी द वर्क, और ऑल द बेस्ट। थैंक यू।